आज हमने मँगाई थी लगभग 10-12 दिन पहले हमने मँगाई थी टीवी। 2 टीवी मँगवाई थी, एक 32 इंच की, एक 50 इंच की। तो एक एसर की कंपनी की है, दूसरी इन्फिनिक्स की है 32 इंच की। तो ये दोनों टीवियाँ हमने मँगाई थी, जो कि हमको रिसीव हो चुकी हैं आज, हम अभी आपको दिखाएँगे। अभी हमने उसको ओपन नहीं किया है, क्योंकि ओपन करने के लिए हमने ये सोचा है कि हम अगर ओपन कर देंगे तो दिक्कत हो जाती है रिप्लेसमेंट में, अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो, ठीक है? तो इसलिए जो भैया आते हैं लगाने के लिए टीवी, तो वही तो देखिए, फुल वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाकर देख लीजिए। थैंक यू।